इलाहाबाद हाई कोर्ट स्टेनो के स्किल टेस्ट में जितने भी स्टूडेंट की जो टाइपिंग है, जिनको टाइपिंग को लेके कहीं ना कहीं कुछ इशू आए हैं, जैसे उनके 10 से 15 वर्ड छूटे हैं या कुछ और भी ऐसे इशू जो आपको कहीं ना कहीं फेस हुए हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप टाइपिंग में अगर आपके वर्ड 5, 10, 15, 20, 25 जितने भी आपके छूट जाते हैं, तो ये ध्यान रखो कि आपके मार्क्स जो हैं वो आपके डिडक्ट होंगे। ठीक है। अब किस तरीके से आपके मार्क्स डिडक्ट होंगे कितने वर्ड छूटने पे, तो उसका मैंने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है जो कि आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो उस प्लेलिस्ट में जाइएगा, देखिएगा, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। स्टेनो का भी बनाया, जूनियर असिस्टेंट का भी बनाया, लेकिन डिसक्वालीफाई आप बिल्कुल भी नहीं किए जाओगे, ये आप अच्छे से दिमाग में रख लो। ठीक है। कई स्टूडेंट के साथ ऐसा इशू होता है और ये चीज़ मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि 2017 वाला जो था, 17 नहीं 15 वाला जो था, वो मैंने एग्ज़ाम दिया भी हुआ था। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं उस टाइम पे भी मेरे दिमाग में भी